آپ کے आंसू नहीं रुक पाएंगे जब इस नौजवान की कहानी आप तक पहुंचेगी। मैं शुरुआत में ही कह दूं कि इस वीडियो को शेयर करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। यह वो नौजवान है जिसने अपनी जान को किसी और के लिए कुर्बान किया है और ताल्लुक कश्मीर से है। यह वो नौजवान है जिसे पता था कि शायद मैं नहीं बच पाऊंगा अगर मैंने इस शख्स को बचाने की कोशिश की, लेकिन इसके बावजूद भी इसने खुद की जान को कुर्बान किया। नाज़रीन, कहानी का एक पहलू शायद आपने सुन भी लिया हो, लेकिन हकीकत इस कहानी की क्या है, इस वीडियो में आप तक तमाम बातें पहुंचाने की कोशिश करेंगे। ये वाक़ा डल झील का है, या फिर झील डल जिसे कहते हैं। वहां पे डक पार्क के करीब कल जुमा के दिन, जहां हर कोई अपने अपने काम में मशगूल था, वहीं पर एक कश्ती पर सवार तौफीक अहमद चौपान और साथ ही साथ मजीद खुसा थे। इन्हें क्या खबर थी कि कुछ ही पलों में हमारे साथ क्या होने वाला है। इसी बीच तेज पानी का बहाव हो जाता है और इसी बहाव में ये कश्ती उलट जाती है। कश्ती उलट जाने के बाद जो तौफीक अहमद चौपान है वो भी डूब जाता है और इसका मालिक या फिर आजर वो भी डूब जाता है। लेकिन इस बीच तौफीक अहमद चौपान अपने आजर, जिनका नाम मजीद खोसा है, उनको बचाने के लिए, उन्हें सेफ जगह के लिए, महफूज जगह के लिए धक्का दे देता है और आखिरकार किसी तरीके से मजीद खोसा अपनी जान बचाने में कामयाब हो जाता है। लोगों ने इसे बचा लिया, लेकिन इसी बीच सभी की निगाहें अगर किसी को ढूंढ रही थी तो वो था तौफीक अहमद चौपान, 24 साल का वो लड़का जो मजीद खोसा के साथ काम करता था। मजीद खोसा इसका आजर, इसका मालिक था और इस मालिक को बचाने के लिए इसने अपनी आखिरी सांस ले ली। इसी बीच तमाम निगाहें जिस नौजवान को ढूंढ रही थी, लेकिन नौजवान का पता नहीं चला। एसडीआरएफ और मुकामी लोगों की जानिब से तलाशी कार्रवाई की गई, तलाश जारी थी। शाम को रेस्क्यू को रोकना पड़ा, सुबह मजीद ढूंढा गया, लेकिन इस नौजवान की अगर मिली तो वो थी लाश। मुकम्मल तफसील तौफीक अहमद चौपान वल्द गुलाम मोहम्मद चौपान, रेनावाड़ी चौपान मोहल्ला सरनगर का ये रिहायशी, जिसकी उम्र सिर्फ 24 बरस थी, अपने मालिक मजीद खोसा को बचाते बचाते जो है अपनी कीमती जान गवा बैठा है। परवरदिगार से दुआए मगफिरत इस नौजवान के लिए जरूर कीजिए। परवरदिगार इस जवान की मगफिरत और वर्षा को सब्र जमील अता फरमाए। मजीद खोसा के आंखों में भी अब पानी जरूर होगा, अश्कबार होगा वो भी कि जनाब एक ऐसा गम और ऐसी तकलीफ देकर ये नौजवान चला गया। मुझे बचाने के लिए मुझे तो धक्का दे दिया, लेकिन खुद की जान नहीं बचा पाया। नाज़रीन ग्रामी, तो ये एक पहलू था इस कहानी का, जो कहानी शायद पहले भी आप तक पहुंची हो, इस कदर कि एक कश्ती डूब जाती है और कश्ती में 2 लोग सवार थे, एक की जान बच पाई, लेकिन एक अपनी आखिरी सांस गवा बैठा। आखिरी सांस इसने जो है पानी में ली, और सांस नहीं कहूंगा उसे, दम घुट घुट कर पानी में इंसान मौत के आगोश में समा जाता है। परवरदिगार इसकी जो आखिरी तकलीफ इसको लगी है, इसके बदले करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, और इसकी बहादुरी को सलाम पेश करता हूं।